गला सरसर लगिबा बा खिचखिच लगिबा ई गुड़िक समस्या जदि सबुबेले लगी रोची तेबे एथिपाई आपण माने आगे घरोई उपचार करि पारंती जेमिति कि नख उषुम पानी रे लूण पकाई ताकू गार्गलिंग करंतु। आउ गोटे उपाय होची हालुका उषुम पानी रे 1 चामच महू नियंतु एवं किछि लेंबू रस को मिसाई याकू धीरे धीरे पियंतु। महू रे प्रचुर परिमाण रे एंटीऑक्सीडेंट रही थाए फल या इन्फ्लामेशन एवं इन्फेक्शन को कम करिथाए। गला को हालुका लगी थाए एवं लेंबू रे प्रचुर मात्रा रे विटामिन सी थाए जहाँकि इम्यूनिटी को बूस्ट करथाए। एथि सहित आपण माने होमियोपैथिक औषध मध्य व्यवहार करि परिबे जेमिति कि हिपर सल्फ 30 याकू 2 ठोपा करी सकाळु 2 पर संध्या नियमित भाव रे खांतु। देखिबे गला खिचखिच लागिबा बा सलसल लगी कि काश आसीबा भली समस्या संपूर्ण रूपे आपनको मुक्ति देव।